एंड तब से मुझे इसके लिए बहुत लोगों ने कमेंट किया और इस ड्राइंग के लिए मैंने ये वाली रेफरेंस सेलेक्ट की क्योंकि इस फोटो में मुझे देंजी का फेशियल एक्सप्रेशन बहुत ही कूल लग रहा था। एंड इट लुक्स लाइक अब देंजी चेनसॉ मैन में ट्रांसफॉर्म होने वाला है। और इस ड्राइंग में मैंने वाटर कलर का यूज किया है, जिसमें से मैंने वार्म कलर्स का ज्यादा इस्तेमाल किया क्योंकि मुझे ड्राइंग को थोड़ा ब्राइट बनाना था। तो गाइस आज का हमारा ये चैलेंज भी कम्प्लीट हुआ। आई होप आपको पसंद आएगा। एंड ये देखो हमारा तो ड्राइंग भी कम्प्लीट हो गया। तो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करना एंड बहुत अच्छा लगा हो सब्सक्राइब भी करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।